अगर आपको सर्दी, खांसी, कफ, बलगम या लंग्स के अंदर हमेशा कंजेशन रहती है, जिसकी वजह से आपको बहुत ब्रेथलेसनेस भी होती है, तो इस वीडियो को बिल्कुल पूरी तरह से अंत तक देखिए। इसमें मैं एक बहुत ही आसान से की जाने वाली मार्मिक यौगिक चिकित्सा आपको बताऊंगा, जिसकी मदद से आप अपने इन कंडीशंस को बहुत हद तक नेचुरली, बहुत आसानी से अपने कंट्रोल में कर सकते हैं। उसी के साथ अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरा नाम विक्रांत सावंत है। फ्री सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सावंत योगा को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले मेरे वीडियोस को देखने के लिए। धन्यवाद, बहुत अच्छा लगा आपने इस वीडियो के ऊपर क्लिक किया है। जैसे कि आप जानते हैं, हर दिन लगातार हम आपके साथ कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसे वीडियो शेयर करते हैं जिसकी मदद से आप अपने जीवन को थोड़ा सा सहजता से, थोड़ा सा और खुशी के साथ व्यतीत कर पाएं। हमारे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने हमें लिखा था कि आप कुछ योग या मर्म बताएं जिसकी मदद से बलगम, स्पेसिफिकली कफ, कोल्ड या लंग्स की कोई भी कंजेशन या लंग्स के अंदर होने वाला कोई भी इन्फेक्शंस को कंट्रोल किया जा सके। और उसी के साथ, क्योंकि लंग्स बहुत जब कंजेस्टेड रहते हैं, उसका इम्पैक्ट आपके हार्ट पर भी होता है, तो क्या कर सकते हैं। देखिए, मार्मिक चिकित्सा में, यौगिक चिकित्सा में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, पर उनमें से एक जो चीज आप कर सकते हैं, ये बहुत यूजफुल है स्पेसिफिकली आपके बिग टो के बीच में। अभी देखिए, मैं आपको बताता हूं, ये देखिए, ये है मेरा बिग टो। ओके, अब ये बिल्कुल बिग टो के बिल्कुल बीच में, जी हाँ, बिल्कुल यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मार्मिक रीजन रहता है जिसे हम बोलते हैं खुरचा। जी हाँ, उसे क्या बोलते हैं? खुरचा। खुरचा यानी बहुत क्विक, बहुत फास्ट। ओके, अगर आपको फास्ट रिलीफ चाहिए तो ये आपके दोनों पैरों के ऊपर लोकेटेड होता है, लेफ्ट और राइट पर दोनों। करना आपको क्या है, इस तरह से आप सेपरेट कर लीजिए और आपको बिल्कुल अंदर यहाँ पर, जहां पर आपका ये एक वेज है, बिल्कुल उसके एंड तक जाना है। जी हाँ, सेपरेट और आपके एंड तक जाना है। और यहाँ पर आप कम से कम 15 से 18 बार इस तरह से आप इसे दबाइएगा। आप इसे या तो 15 से 18 बार इस तरह से एक एक सेकंड का स्टिमुलस दे सकते हैं दोनों पैर पर 15 से 18 बार, या आप इसे सर्कुलर मोशन के अंदर इस तरह से आप 5 मिनट कम से कम इसे स्टिमुलेट कीजिएगा, लेफ्ट को और राइट को। आप देख रहे हैं मैं कैसे कर रहा हूं, एग्जैक्टली पूरे एंड तक, जहां पर आपका ये मर्म है, वहां पूरे एंड तक आप इसको इस तरह से स्टिमुलेट करेंगे। अच्छी चीज ये भी होगी कि अगर आपके पास कोई यूकेलिप्टस ऑयल है, यानी नीलगिरी का तेल है, तो नीलगिरी का तेल आप इस दोनों मर्म पर इस तरह से थोड़ा सा लगा दीजिए। आप, जैसे मैंने कहा, आपको ये दोनों पैर के ऊपर करना है, लेफ्ट और राइट पर इस तरह से। ओके, या अगर आपके पास यूकेलिप्टस ऑयल नहीं है तो आप तिल के तेल के अंदर आप थोड़ा सा कैम्फर, 1 चम्मच तिल का तेल ले लीजिए, उसमें थोड़ा सा कैम्फर डाल दीजिए और उसी के साथ आप थोड़ा सा दालचीनी और उसमें थोड़ा सा सिनेमन डालकर उसको थोड़ा सा गर्म करके भी यूज कर सकते हैं। वो भी बहुत नेचुरली आपको आपके लंग्स के ऊपर बहुत ढंग से काम करता है। तो बेसिकली आपके लंग्स के अंदर अगर कोई भी आपको बहुत ज़्यादा बलगम हो रहा है या आपकी छाती हमेशा भरी हुई रहती है बलगम से, कफ से, तो उसमें ये स्पेसिफिकली बहुत ढंग से काम करता है। खुरचा, जैसे मैंने कहा, ये एग्जैक्टली आपके दोनों पैर पे होता है। एक तो यहाँ पर है, एग्जैक्टली यहाँ, और दूसरा है यहाँ पर, जैसे मैंने आगे और पीछे उसको पकड़ने के तरीका भी आपको बताया। ये स्पेसिफिकली आपके रसवाह स्रोत, आपके प्राणवाह स्रोत, यानी आपके जो लिम्फेटिक फ्लूइड है, प्लस आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम को बहुत ढंग से रखता है। और उसी के साथ आपका अवलंबक कफ, जिससे आपके हार्ट पर और आपके लंग्स में अच्छे ढंग से लुब्रिकेशन मिलता है, उसको भी ये बहुत अच्छे ढंग से एक्टिवेट करता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, तो इसे बिल्कुल अभी अपने दोस्तों और मित्रों के साथ बिल्कुल शेयर कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, निःशुल्क है, बटन बिल्कुल नीचे है। अगले वीडियो तक नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद। फ्री सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सावंत योगा को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले मेरे वीडियोस को देखने के लिए।